भाई पापा की परियों के गजब कारनामे। भाई सबसे पहले इन दीदी को देखो जो आईफोन खरीदने एप्पल स्टोर जा रही है। गाइस दीदी के पास बहुत पैसा है, इतना पैसा अंधी हो चुकी है। भाई अब यहाँ पर इन दोनों की अलग मौज मस्ती चल रही है, क्योंकि जैसे ही दीदी का पेट भरता है, अरे बुरा लग गया हो तो दीदी को माफ कर दो भैया। अब भाई ये दीदी पूछती है कि आजकल सब्जियों में स्वाद क्यों नहीं आ रहा। अरे दीदी हमेशा लौकी खाओगी तो कहाँ स्वाद आएगा, बताओ भैया क्या बात है। उसे गांव वालों ने खेतों में आगना छोड़ दिया, सब्जी का स्वाद ही खत्म हो गया। भाई अब इन दीदी को देखो जिसके अंदर कुंभकर्ण की आत्मा घुस गई है। पता नहीं दीदी दिन रात सोती रहती है, तभी उसका जुगाड़ ये भाई लेकर आता है और